नमस्ते दोस्तों। आज हम लेकर आए हैं एक सुपर पावरफुल कार वैक्यूम क्लीनर जो आपकी कार को सिर्फ कुछ ही मिनट में बिल्कुल डीप क्लीन कर देता है। ये है यूनिक कार वैक्यूम क्लीनर। 6000 PA पावरफुल सक्शन के साथ आता है। LED लाइट लगी होती है और 4 मीटर का लॉन्ग पावर कॉर्ड मिलता है, जिससे आप कार के हर कोने तक आसानी से पहुंच सकते हो। बॉक्स के अंदर आपको मिलता है मेन वैक्यूम क्लीनर, HEPA फिल्टर प्लस स्टेनलेस स्टील फिल्टर, लॉन्ग वायर और साथ में मल्टीपल नॉजल्स फॉर डीप क्लीनिंग। प्रोडक्ट का डिजाइन काफी प्रीमियम है, हैंड ग्रिप स्ट्रॉन्ग है, बॉडी लाइटवेट है और सबसे अच्छी बात, LED लाइट के साथ डार्क कॉर्नर्स भी इजीली क्लीन हो जाते हैं। इस वैक्यूम क्लीनर को यूज करना बहुत इजी है। बस कार की सिगरेट लाइटर सॉकेट में प्लग लगाइए, स्विच ऑन कीजिए और जिस एरिया को क्लीन करना है वहां नोजल लगाकर वैक्यूम चला दीजिए। सीट्स, डैशबोर्ड, मैट्स या कॉर्नर्स सब कुछ इजीली क्लीन हो जाता है। 6000 PA सक्शन पावर होने की वजह से ये कार के अंदर की मिट्टी, डस्ट, फूड क्रम्स, हेयर और छोटी पार्टिकल्स को भी इंस्टेंटली क्लीन कर देता है। मैं यहाँ दिखा रही हूँ, ये देखिए कैसा सारा डस्ट कुछ मिनट में खींच लेता है। HEPA फिल्टर वॉशेबल है, मतलब बार बार क्लीन करके यूज कर सकते हो। स्टेनलेस स्टील फिल्टर भी काफी ड्यूरेबल है। मेंटेनेंस बिल्कुल ईजी। ये वैक्यूम उन सब के लिए परफेक्ट है। डेली कार यूज करने वालों के लिए, पेट ओनर्स के लिए, कैब टैक्सी ड्राइवर्स के लिए, ट्रैवल लवर्स के लिए या जिन्हें कार हमेशा क्लीन रखनी हो। मार्केट में इस रेंज का वैक्यूम 1800 से 2000 तक मिलता है, लेकिन अभी ये Amazon पर काफी बेटर प्राइस में मिल रहा है। अगर आपको ये प्रोडक्ट यूजफुल लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्रोडक्ट खरीदना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, चेक कर लेना।